नमस्कार। डॉक्टर कहते सजीव प्रसारण में आप सभी का स्वागत है। दर्शकों, इस कार्यक्रम के माध्यम से हमारी कोशिश रहती है आप तक स्वास्थ्य संबंधी हमेशा नई नई जानकारियां पहुंचाना। और आज हम बदलते मौसम में जो बीमारियां हैं, खासकर अब देख रहे हैं बरसात का मौसम आ गया है और इन दिनों कौन कौन सी बीमारियां हो सकती हैं, इस पर विशेष रूप से जानकारी देने के लिए आज हमने अपने स्टूडियो में आमंत्रित किया है डॉक्टर अनिमेष चौधरी जी को। नमस्कार डॉक्टर साहब। नमस्ते। आपका स्वागत है। और जैसे कि हम अपने दर्शकों को बता ही रहे थे कि बदलते मौसम में जो बीमारियों का प्रकोप होता है, आज हम उसके बारे में जानकारी देंगे। तो डॉक्टर साहब, सबसे पहले हम आपसे ही जानना चाहेंगे कि बरसात के मौसम में खासकर हम देखें तो कौन कौन सी ऐसी बीमारियां हैं जिनका प्रकोप ज़्यादातर देखा जाता है। जी निशा जी, बरसात के मौसम में बहुत सारी बीमारियां हम अपने आसपास देखते हैं। मैं इनको मुख्यतः 3 कैटेगरी में बांटता हूं। पहली बीमारी जिसे हम वायरल बीमारियां बोलते हैं, जो हवा से फैलती है, जिसमें बहुत सारे इन्फ्लुएंजा के वायरस या आपने देखे कोविड के वायरस या ऐसे कोई भी सर्दी खांसी जिसको हम सामान्य भाषा में बोलते हैं, आप देखेंगे हाथ पाँव में दर्द होना, आँखों में पानी आना या फिर सर्दी होना, ये बहुत कॉमन होता है बरसात में, क्योंकि मौसम अचानक से ठंडा गर्म होता रहता है। दूसरी बीमारियाँ जो जानलेवा होती हैं और ख़तरनाक हो सकती हैं, उसमें से एक आती है जल जनित बीमारियाँ, जो प्रदूषित जल से होती हैं, जिसमें से आप देख सकते हैं हेपेटाइटिस या जिसे हम पीलिया बोलते हैं। इसके अलावा हैजा, दस्त, डायरिया और टाइफाइड, यह प्रदूषित जल से बीमारियां होती हैं, जिसे हम थोड़ी सी अगर देख रेख करें सरकार और हम देख रेख करें तो हम इसे आसानी से रोक सकते हैं। और तीसरी बीमारियां होती हैं वेक्टर जनित या मच्छर जनित बीमारियां, मच्छर और मक्खी दोनों से होने वाली बीमारियां, जिसमें भी आप देखेंगे कि डेंगू, मलेरिया, चिकनगुनिया ये बहुत कॉमन होता है बरसात के मौसम में। इसके अलावा मक्खियों के कारण दस्त, डायरिया या हैजा जैसी बीमारियां जो मक्खियों से फैलती है। तो वेक्टर जनित, जल जनित और वायरल, ये तीनों बीमारियां बरसात के मौसम में बहुत कॉमन होती हैं। जी डॉक्टर साहब, सबसे पहले हम बात करेंगे जल जनित रोगों के बारे में। जैसे कि अभी आपने बताया कि पीलिया, सबसे पहले पीलिया के बारे में हम जानना चाहेंगे कि क्या लक्षण होते हैं पीलिया होने के। जी इसे मैं थोड़ा विस्तार से जानना चाहूँगा। पीलिया 2 तरीके का आप मान सकते हैं। पीलिया को हम लोग बोलते हैं जॉन्डिस। तो जॉन्डिस का मतलब होता है आंखों का पीलापन होना, पर आंखों का पीलापन हमेशा लीवर की डिसीज के कारण नहीं होता। जो लोगों में एक बार भ्रांतियां होती है कि आंखों में पीलापन है तो लीवर खराब है, ऐसा नहीं होता हर बार। क्योंकि छत्तीसगढ़ में खासकर कई लोग जिनको आंखों में आपको पीलापन दिखेगा, वो सिकल सेल बीमारी के कारण भी होता है। सिकल सेल बीमारी के कारण आपके ब्लड सेल्स लॉस होती है, जिसके कारण आपका बिलिरुबिन बढ़ जाता है और आपको आंखों में पीलापन आएगा। पर वह पीलिया आपको नुकसान उतना नहीं करेगा। हाँ, आपको सिकल सेल का इलाज कराना है, पर वह जल से होने वाली बीमारी नहीं है। जी। जल से होने वाली बीमारी होती है जिसको हम बोलते हैं हेपेटाइटिस। उसमें लीवर में इन्फेक्शन हो जाता है, जो मुख्यतः होता है हेपेटाइटिस ए और हेपेटाइटिस ई। इसके अलावा हेपेटाइटिस बी और हेपेटाइटिस सी होता है, जो सामान्यतः रक्त से संक्रमण से फैलता है। तो हम यहाँ बात करेंगे हेपेटाइटिस ए और हेपेटाइटिस ई की, जो मुख्यतः प्रदूषित जल से फैलता है। और अगर आप अपने खान पान में स्वस्थता रखें और जल को प्रदूषित होने से बचाएं या स्वच्छ पानी पिएंगे तो आप इन बीमारियों से बच सकते हैं। इसमें आपके लीवर में इन्फेक्शन हो जाता है, आपको उल्टी जैसा महसूस होता है, आपको तेज बुखार आएगा, हाथ पाँव में दर्द होगा और समय के साथ आप बहुत कमज़ोर होते जाएंगे, क्योंकि आप खाना नहीं खा पाएंगे, क्योंकि लीवर आपका काम नहीं कर पा रहा है। सही समय पर अगर ध्यान देंगे तो यह बीमारी आसानी से ठीक हो जाती है, पर अगर सही समय पर ध्यान नहीं देंगे तो इसमें आपकी मृत्यु होने की संभावना रहती है। खासकर गर्भवती महिलाएं, बुजुर्ग और छोटे बच्चे, इनको यदि हेपेटाइटिस ई हो रहा है तो यह बहुत खतरनाक हो सकता है। तो ऐसे मामले में तुरंत आपको डॉक्टर से मिलने की जरूरत है, और यदि डॉक्टर आपको अस्पताल में एडमिट करने के लिए बोलते हैं तो आपको भर्ती होना चाहिए। जी डॉक्टर साहब, इसके लिए कोई टीका भी उपलब्ध है? बिल्कुल, हेपेटाइटिस बी और हेपेटाइटिस सी के टीके उपलब्ध हैं। हेपेटाइटिस ए और ई की भी वैक्सीन उपलब्ध है, पर अगर आप इन्हें सिर्फ इनका बचाव ज़्यादा ईजी हो जाता है, क्योंकि यदि आप सिर्फ अपने घर में स्वच्छ जल की व्यवस्था कर लें तो भी आप इनसे बच सकते हैं। जी डॉक्टर साहब, पीलिया में हमने देखा है कई लोग झाड़ फूंक का भी उपयोग करते हैं कुछ, तो ये कहाँ तक उचित है? कोई भी बीमारी जो वायरस या बैक्टीरिया से हो रही है, निश्चित रूप से वह झाड़ फूंक से ठीक नहीं होगी। लोगों को इस भ्रांति से बचना चाहिए। कई बार आपने यह पाया होगा कि कई मरीज जिनको हेपेटाइटिस ए या ई हुआ है, वह डॉक्टरी इलाज से उनको फ़ायदा नहीं मिल पा रहा है और आप झाड़ फूंक करने जाते हो और आपको फ़ायदा हो जाता है। ऐसा देखा गया है। ऐसा क्यों होता है मैं वह बताता हूँ। क्योंकि हेपेटाइटिस ए या ई जो होता है, उसका जो ट्रीटमेंट दिया जाता है वो सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट दिया जाता है, क्योंकि यह बीमारी अपने आप ठीक होती है। आप एक अंदाज लगाइए कि 7 से 10 दिन तक यह बीमारी बढ़ती जाएगी, उसके बाद अपने आप कम होगी। तो 7 से 10 दिन तक आप बिल्कुल नहीं खा पाएंगे, आपको उल्टियाँ बहुत ज़्यादा होंगी, आपको बुखार आएगा, पेट में दर्द होगा। तो डॉक्टर आपको दवाइयाँ देते हैं उल्टी रोकने की, पेट दर्द की, और साथ में ग्लूकोज देते हैं ताकि आपका शरीर कमज़ोर ना हो। 7 से 10 दिन बाद जब ये पीलिया उतरना चालू होता है तो आपको अच्छा लगने लग जाता है। होता क्या है कि शुरू के 5-7 दिन आप डॉक्टर के पास ट्रीटमेंट लेते हैं, आपको आराम नहीं आता क्योंकि आपकी बीमारी उसमें बढ़ते हुए स्टेज में है। फिर आप थक हार के झाड़ फूंक करने वाले के पास जाते हैं, वह झाड़ फूंक करना चालू करता है और 4-5 दिन बाद आपको आराम आने लग जाता है। अगर आप झाड़ फूंक के पास नहीं जाएंगे तब भी आपको आराम आएगा, आपको आराम ही 5 से 7 दिन बाद आएगा।
तो बिल्कुल भी सही इलाज लीजिए, जो स्थापित इलाज है उनको लीजिए। सही इलाज नहीं मिलने की कंडीशन में यह बीमारियां जानलेवा हो सकती हैं और आपको बहुत लंबी कमजोरी दे सकती हैं। बिल्कुल आप अधिकृत डॉक्टर के पास जाइए, अस्पताल जाइए और पीलिया का इलाज हमेशा एक अच्छे डॉक्टर से ही करवाइए। जी डॉक्टर साहब, एक और जलजनित रोग है टाइफाइड, उसके बारे में जानना चाहेंगे कि क्या लक्षण है, कैसे पता लगता है कि हमें टाइफाइड हो गया है? टाइफाइड एक बहुत कॉमन बीमारी है और इसके दो पक्ष होते हैं। टाइफाइड को हम दूसरा नाम होता है एंट्रिक फीवर या मोती झरा बोलते हैं। जी। तो टाइफाइड में क्या होता है कि शरीर में छोटे छोटे दाने पड़ जाते हैं और जैसे मैंने बोला इसका नाम है एंट्रिक फीवर, तो पेट का इन्फेक्शन साथ में फीवर इसके साथ आता है। टाइफाइड में यदि सही समय पे इलाज नहीं किया जाए तो पेट में छोटे छोटे अल्सर बन जाते हैं और कभी कभी वह अल्सर फट सकते हैं और आपको इमरजेंसी में सर्जरी की आवश्यकता पड़ सकती है। तो टाइफाइड अपने आप में खतरनाक बीमारी है, पर जितना कॉमन हम टाइफाइड को सोचते हैं ये उतना कॉमन नहीं हो पाता। आप कई बार देखेंगे कि आपको वायरल फीवर भी होता है, तो कई बार एक विडाल टेस्ट होता है जो हर जगह पे होता है, बहुत सस्ता टेस्ट है। तो विडाल टेस्ट का पॉजिटिव आना हमेशा टाइफाइड का पॉजिटिव आना नहीं होता। विडाल टेस्ट आप रेगुलर कराएंगे, एक एक दिन के अंतराल में कराएंगे और उसका टाइटर बढ़ते जाएगा तो हम उसको टाइफाइड मानेंगे। अभी बहुत से ऐसे टेस्ट आ गए हैं जिसमें हम टाइफाइड को कंफर्म कर सकते हैं जी। तो यदि कंफर्म टाइफाइड है तो उसका आपको पूरा इलाज कराना जरूरी है। 7 दिन से 10 दिन की एंटीबायोटिक चाहिए, साथ में चूंकि मैंने बोला कि उसमें पेट के अल्सर फटने की संभावना होती है तो जहां तक संभव हो सके हॉस्पिटल में एडमिट होना चाहिए। सिर्फ विडाल पॉजिटिव आने पर आप उसको टाइफाइड मत मानिए। कोविड के समय देखा गया है कि कई पेशेंट जो कोविड पॉजिटिव थे उनका भी विडाल टेस्ट पॉजिटिव आया। तो अपने मन से लैब में जाके या किसी अनधिकृत डॉक्टर से या सलाह लेके ऐसे टेस्ट मत कराइए। हमेशा अगर आपको टाइफाइड की संभावना है तो एक हॉस्पिटल में अधिकृत डॉक्टर के पास जाके उसका इलाज कराइए और सबसे पहले डायग्नोसिस कराइए। जी। डॉक्टर साहब, एक और जलजनित रोग जिसके बारे में आपने जिक्र किया था, हैजा, उल्टी दस्त जिसे कहा जाता है, उसके बारे में जानना चाहेंगे, कितना खतरनाक हो सकता है ये? इसे मैं 2 भागों में बांटता हूँ। पहला हम सामान्य दस्त या डायरिया जिसको बोलते हैं, और दूसरा हैजा। हैजा में भी डायरिया फैलता है, पर हैजा निश्चित रूप से जानलेवा बीमारी है। अभी हैजा उतना नहीं फैलता जितना पहले फैलता था। पहले गांव के गांव खत्म हो जाते थे, लाइन से खटिया बिछा दी जाती थी और खटिया में आप लोग लेटे रहते थे। इतना ज़्यादा लूज मोशन होता था कि उसको रोक नहीं सकते थे। इसे हम बोलते थे राइस वाटर स्टूल, पानी सफ़ेद चावल के पानी जैसा लोगों को लेटरिंग होती थी और बहुत ज़्यादा तेज़ी से वीकनेस हो जाते थे और लोगों की मॉर्टेलिटी मृत्यु दर 40 से 50% हैजा में होती थी। जी। सौभाग्य से अब हमारे पास हैजा के लिए बहुत अच्छी एंटीबायोटिक उपलब्ध है जिसको समय से हम दे देते हैं और हैजा लिटरली 2 से 4 दिन में ठीक हो जाता है। दवाइयाँ लंबी देनी पड़ती हैं और साथ में आप उस प्रचुर मात्रा में फ्लूइड देना पड़ता है, ORS देना पड़ता है, इंजेक्टेबल सलाइन देना पड़ता है। सामान्य डायरिया, सामान्य दस्त जो होता है वो वायरल से भी हो सकता है, नॉर्मल बैक्टीरिया से भी हो सकता है, फूड पॉइजनिंग भी हम उसको कई बार बोलते हैं। पेट में दर्द के साथ यह सामान्य लूज मोशन होता है। इसमें लेटरिन यूजुअली पीले रंग की ही होती है। जब भी आपको लूज मोशन हो रहा है, यदि वो 4 से 5 बार से ज़्यादा है एक दिन में, आपको हॉस्पिटल जाना चाहिए। डॉक्टर अगर सलाह दे रहा है एडमिशन की, आपको एडमिट होना चाहिए, क्योंकि यदि आपको डिहाइड्रेशन हो रहा है, लूज मोशन सामान्यतः डिहाइड्रेशन कराता है और आपका सोडियम और क्लोराइड इसको ऊपर नीचे करा देता है, तो किडनी को भी बहुत ज़्यादा डैमेज होता है। अगेन मैं बोलूँगा, छोटे बच्चे, इनको डायरिया बहुत खतरनाक होता है। यदि छोटे बच्चे को एक दिन भी दस्त हो गई है, तुरंत डॉक्टर से सलाह लीजिए। उनके अंदर पानी का रिजर्व बहुत कम होता है, वो बहुत जल्दी बहुत ज़्यादा बड़ा नुकसान हो सकता है आपको। और बुजुर्गों के साथ भी यही सेम चीज़ है। अगर 70 साल से ऊपर के व्यक्ति, उनको डायरिया हो रहा है, दस्त हो रही है, तुरंत हॉस्पिटल ले जाना चाहिए। और सामान्य व्यक्ति जिनको 5 बार से ऊपर एक दिन में लूज मोशन हो रहा है, उनको हॉस्पिटल जाके फ्लूइड लगवाना चाहिए, सलाइन लगवाना चाहिए। डॉक्टर सलाह दे रहे हैं एडमिशन की तो एडमिट करना चाहिए और किडनी की जांच कराना चाहिए कि किडनी पे डैमेज तो नहीं हो रहा है। जी। एक लाइन और जोड़ना चाहूँगा निशा जी, बिल्कुल। ऐसे व्यक्ति जिनको शुगर है, जी, उनको भी डायरिया को कभी भी अवॉइड नहीं करना चाहिए, क्योंकि ऐसे व्यक्तियों को तुरंत डिहाइड्रेशन के कारण शुगर बढ़ सकता है और डायबिटिक कीटोएसिडोसिस की संभावना बढ़ जाती है। जी। डॉक्टर साहब, ये जितने भी जलजनित रोग हैं, इनके बारे में हम आपसे जानना चाहेंगे कि खान पान कैसा होना चाहिए, किस प्रकार की सावधानी रखें ताकि ये जलजनित रोग ना हो? सबसे पहले तो जहाँ तक संभव हो सके घर का खाना खाना चाहिए, ताज़ा खाना खाना चाहिए। जो भी फल आप खा रहे हैं तो कोशिश कीजिए ताज़े हों, बहुत पुराने फल ना हों। यदि उन पर कोई दाग लग गया है, पीलापन आ गया है, तो उनको नहीं खाना चाहिए, क्योंकि बरसात में चीज़ें बहुत तेज़ी से ख़राब होती हैं। बाहर का खाना अवॉइड करना चाहिए, स्ट्रीट फूड अवॉइड करना चाहिए, फास्ट फूड अवॉइड करना चाहिए, पैकेट फूड अवॉइड करना चाहिए, फाइबर युक्त खाना खाना चाहिए और जब भूख लगे तभी खाना खाना चाहिए। समय मतलब जितना आपका भूख है उससे ज़्यादा नहीं खाना चाहिए। रात को सोने से 2 से 3 घंटा पहले खाना खाना चाहिए। जी। डॉक्टर साहब, एक और आपने जिक्र किया था वायरस से जो भी सर्दी, खांसी, जुकाम, ये इस मौसम में बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है। तो ये लक्षण तो समझ में आता है कि सर्दी, खांसी, बुखार है तो हमें समझ जाना चाहिए कि हमें डॉक्टर के पास जाना है। कई लोग ऐसे भी होते हैं जो घर में ही इलाज चालू कर देते हैं और जब बहुत मुश्किल हो जाता है, जब बीमारी काफ़ी आगे बढ़ जाती है, गंभीर हो जाती है स्थिति, तब उनको फिर ये पछतावा होता है कि हम समय पर क्यों नहीं गए। तो ऐसे लोगों के लिए आप क्या कहना चाहेंगे?
कोई भी बीमारी आपको हो रही है, सामान्यतः कोई भी वायरल इन्फेक्शन होता है, चाहे वो डेंगू ही क्यों ना हो, डेंगू हो, HIV हो, स्वाइन फ्लू, कोई भी वायरल इन्फेक्शन जब होता है तो उसके शुरुआती लक्षण सामान्यतः सिर्फ हाथ पाँव में भारीपन, दर्द, आंखों में भारीपन, इतना ही रहता है। तो अगर आपको सिम्टम ऐसे हैं जिनको आप सह सकते हैं या सामान्य पैरासीटामोल खाने से आपको आराम आ रहा है, तो आप चाहें तो 1 दिन घर में रह सकते हैं या दवाई दुकान से दवाई खा सकते हैं। पर अगर आपको तेज़ बुखार आ रहा है, जो ओरल दवाई से आराम नहीं मिल रहा है, आपको बहुत तेज़ हेडेक हो रहा है, आंखों के पीछे दर्द हो रहा है, शरीर में बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है, या आपको इतना वीकनेस लग रहा है कि आप बैठने में भी कंफर्टेबल फील नहीं कर पा रहे हैं, आपको तुरंत डॉक्टर के पास जाना चाहिए। आजकल जो वायरल फैले हुए हैं, आपने देखा है कि कोविड के भी यही सिम्टम्स हैं, स्वाइन फ्लू के भी यही सिम्टम्स हैं, इसके अलावा इन्फ्लुएंजा के भी यही सिम्टम्स हैं, और ऐसे में निमोनिया होने का खतरा बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो जब भी आपको ऐसा लगे कि मुझे अच्छा फील नहीं हो रहा है, एक बार आपको डॉक्टर की सलाह अवश्य लेनी चाहिए। जी डॉक्टर साहब, अभी हम आपसे और भी बातें करेंगे मौसमी बीमारियों के बारे में। अभी लेते हैं छोटा सा विराम। मेरी अपनी सबकी है ये, मेरी अपनी सबकी है ये, आज ही नहीं कल की है ये, अपने हक अधिकार दिलाती आपकी बातें, आपकी बातें, आपकी बातें, आपकी बातें, हर मुश्किल का हल है सुझाती, जीने की एक राह दिखाती, अंधियारे में राह दिखाती आपकी बातें, आपकी बातें, आपकी बातें, आपकी बातें। देखना ना भूलें आपकी बातें, हर गुरुवार शाम 6 बजे दूरदर्शन छत्तीसगढ़ पर। डॉक्टर कहते सजीव प्रसारण में एक बार फिर आपका स्वागत है। आज हम आपको जानकारी दे रहे हैं मौसमी बीमारियों के बारे में, और डॉक्टर अनिमेष चौधरी जी हमारे साथ हैं। डॉक्टर साहब, अभी इससे पहले हमने आपसे पूछा था, काफ़ी सारे जल जनित रोगों के बारे में आपने बताया था कि किस प्रकार से सावधानी रखें और किस प्रकार से बचें ऐसे बीमारियों से। अब हम आएंगे वेक्टर जनित रोगों में। कौन कौन से ऐसे वेक्टर जनित रोग हैं जो इन दिनों देखे जाते हैं? जी, सबसे सामान्य वेक्टर जनित रोग तो मैं मच्छरों से होने वाले रोग ही बोलूँगा, जिसमें आप देखेंगे कि डेंगू, चिकनगुनिया और मलेरिया, यह 3 हमारे यहाँ बहुत कॉमन पाए जाते हैं। छत्तीसगढ़ तो एक मलेरिया प्रोन जोन है। हमारे भारत देश में जिन मलेरिया प्रोन जोन को माना गया उसमें छत्तीसगढ़ भी आता है। तो इसमें मैं एक एक करके चर्चा करता हूँ। जी। सभी को जानकारी है कि मलेरिया जो होता है वो मादा एनाफ्लिज मच्छर से होता है। मादा एनाफ्लिज मच्छर जो होती है वो यूजुअली रात में ज़्यादा काटते हैं जी, और रात को 6 बजे से 9 बजे के बीच रात में काटते हैं, दिन में नहीं काटते हैं। हल्के बहते हुए पानी में ये मच्छर पनपते हैं, मादा एनाफ्लिज मच्छर। और मलेरिया अपने आप में एक जानलेवा बीमारी होती है, और यदि समय से इसका इलाज नहीं किया जाए तो ये दिमाग में जा सकती है। मलेरिया आपकी किडनी फेल कर सकती है, लीवर फेल कर सकती है, दिमाग में आपको दिमागी मलेरिया हो सकता है, जिसमें आपको मिर्गी से लेके कोमा तक हो सकता है। जी। तो अगर समय से आप मलेरिया की पहचान कर लेते हैं और समय से आप मलेरिया पकड़ लेते हैं तो इसका इलाज बहुत आसानी से उपलब्ध हो जाता है, जो एक गांव के जनपद अस्पताल से लेकर बड़े अस्पताल हर जगह उपलब्ध है। जी। तो सबसे आसान आप जो कर सकते हैं, अगर आपको मलेरिया हो गया तो फिर डॉक्टर को ही करना है जो इलाज करना है, पर एक आम जनता के तौर पे आप यह कर सकते हैं कि अपने आप को मच्छर से बचाइए। इसका 2 तरीका होता है, मच्छरों को पनपने मत दीजिए, और दूसरा होता है अपने आप को मच्छर को काटने मत दीजिए। तो मच्छर को पनपने देने से जहाँ मच्छरों के जो ब्रीडिंग पॉइंट होते हैं, बहता हुआ पानी है, आप उसको देखिए, ध्यान दीजिए वहाँ मच्छर तो नहीं पनप रहे हैं, उसके ऊपर आप मिट्टी तेल डाल सकते हैं, फॉगिंग करवा सकते हैं अपने आसपास के एरिया में। और सबसे अच्छा उपाय होता है कि आप घर में मच्छरदानी के अंदर ही सोना चाहिए, खासकर बरसात के मौसम में जी। इससे ना केवल आप मच्छरों से बच सकते हैं, छत्तीसगढ़ में कई जगह जो करैत बाइट्स होते हैं वो भी आप मच्छरदानी से बच सकते हैं। जी। करैत सांप काटने से भी आप मच्छरदानी से बच सकते हैं। दूसरा, हम डेंगू के बारे में बात करेंगे। डॉक्टर साहब, यहाँ पर मैं जानना चाहूँगी, कहा जाता है कि जो एनाफिलीज मच्छर हैं वो साफ पानी में भी पनपते हैं जी, तो क्या ये सच है, और किस प्रकार से इससे बचें हमारे दर्शक? हाँ, तो कोई भी पानी जो हल्का बहता हुआ पानी, साफ पानी है, उसमें भी मादा एनाफ्लिज मच्छर पनपते हैं। तो आपको यह ध्यान देना है कि जो पानी बह रहा है उसमें मच्छरों के छोटे लार्वा तो नहीं है। आप एक बार ध्यान देंगे तो खासकर बरसात के मौसम में जो सड़क के किनारे हल्का हल्का पानी जो बहता है, जैसे आपने देखा होगा पिछले 5-6 दिन से जो लगातार बारिश हो रही थी, तो जो रिमझिम बारिश होती है इसमें कुछ धीरे धीरे पानी बहता रहता है, जो साफ पानी रहता है, इसमें मच्छर पनप सकते हैं। मच्छर और मादा एनाफ्लिज मच्छर के साथ दिक्कत ये होती है कि अगर आपको आज काटा है तो हो सकता है आपको 1 दिन से 30 दिन के अंदर, मतलब 1 महीने के अंदर अंदर मलेरिया हो सकता है, जरूरी नहीं कि 1 हफ्ते के अंदर हो। कई केस में यह पाया गया कि 6 महीने से 1 साल बाद तक मलेरिया हुआ है, क्योंकि आपके बॉडी में कई बार मलेरिया छुप जाता है। तो साफ पानी में आपको यह ध्यान देना है कि आपके पास जो भी पानी का स्रोत है उसको आपको बार बार चेक करते रहना है कि उसके ऊपर कोई भी गंदगी तो आपको नहीं दिख रही, कोई छोटे कीड़े तो नहीं दिख रहे, जो मच्छर के अंडे या मच्छर के लार्वा तो नहीं दिख रहे हैं। डेंगू का जो मच्छर होता है वही चिकनगुनिया कराता है, वही जीका वायरस और येलो फीवर भी वही कराता है। जी। ये होता है मादा एडिस मच्छर, फीमेल एडिस मच्छर।
तो एडीज मच्छर लगभग 50 से ऊपर वायरल बीमारियां कराता है। हमारे भारत देश में प्रमुखतः यह चिकनगुनिया, डेंगू यह कराता है, और जीका वायरस भारत में उतना नहीं मिलता पर यह भी कराता है। तो मादा एडीज मच्छर जो होता है, इसको हम टाइगर मॉस्किटो बोलते हैं। जी जी। यह एक विशेष मच्छर होता है क्योंकि यह दिन में काटता है। ये डे बाइटर होता है, बहुत मेहनती होता है। ये आपको डे बाइटर हम बोलते हैं कि दिन में काटेगा, पर ये कभी भी काट सकता है, दिन रात कभी भी काट सकता है। और ये मच्छर पाए कहाँ जाते हैं? हाँ, तो ये एडीज मच्छर जो होता है ये सामान्यतः ठहरे हुए पानी में पाया जाता है जी। और यह कहाँ पाया जाएगा? जैसे आपके घर में कूलर है, कूलर में जो पानी इकट्ठा है, या कोई टायर है, टायर के अंदर पानी इकट्ठा है, आपके गुलदान या जो हम फ्लावर वाश बोलते हैं, फ्लावर वाश में आपके जो पानी इकट्ठा है उसमें यह मच्छर पाया जाता है। तो आपको इसलिए सरकार का भी कई बार सरकार ऐसी मुहिम चलाती है कि आपके जो कूलर में पानी इकट्ठा है उसमें मच्छर तो नहीं पनप रहे हैं। तो इसमें क्या करना चाहिए कि आपको हमेशा अपने कूलर का पानी 1 से 2 दिन में चेंज करना चाहिए, और साथ में अपने उसके ऊपर आप मिट्टी तेल डाल सकते हैं, कुछ केमिकल्स आते हैं उन केमिकल्स को डाल सकते हैं ताकि वहाँ मच्छर इकट्ठे ना हो। और सबसे इंपॉर्टेंट मैंने बोला दिन में काटता है, तो इस समय अगर आपके इलाके में डेंगू फैला हुआ है या नहीं भी फैला हुआ है तो आपकी कोशिश होना चाहिए कि आप पूरे बाहों के कपड़े पहन के जाइए। जो आजकल शॉर्ट्स का जमाना चला है तो उससे आपको बचना चाहिए। आपको पूरे टखने पैरों के एड़ी तक के आपके नीचे कपड़े होने चाहिए और ऊपर के कपड़े आपके पूरे रिस्ट तक के होने चाहिए। तो अगर आप पूरी बाहें के कपड़े पहनेंगे तो आप इनसे बच सकते हैं मच्छरों से। इसके वजह से मैंने बोला कि अपने आसपास आप मॉस्किटो कॉइल लगा सकते हैं, मच्छर मारने की विभिन्न तकनीक है। और सबसे इंपॉर्टेंट अपने मोहल्ले में आप फॉगिंग करवा सकते हैं रेगुलर अपने पार्षद से बोल के। तो इनसे आप मच्छरों से बच सकते हैं। तो जो वेक्टर जनित बीमारियां होती हैं उनसे 2 ही तरीका बचने का होता है, आप मच्छरों को नष्ट कर दीजिए या मच्छरों को अपने आप को काटने मत दीजिए, और इनसे आप इन बीमारियों से बच सकते हैं। मलेरिया और डेंगू के बहुत विशिष्ट टीके उपलब्ध नहीं है, दोनों के टीके उपलब्ध हैं। भारत में अभी दोनों के टीके आए नहीं हैं, पर डेंगू के और मलेरिया की जितनी भी वैक्सीन आई हैं यह वैक्सीन उतनी इफेक्टिव नहीं है जितनी इफेक्टिव हमने देखा था कि हेपेटाइटिस की वैक्सीन हो या टीबी की वैक्सीन हो या बड़ी छोटी माता या बड़ी माता की वैक्सीन है। तो आप वैक्सीन के भरोसे आज भी इन बीमारियों से नहीं बच सकते। जबकि आपको मैं जानकारी दूं कि डेंगू दुनिया की सबसे पुरानी वायरस जानकारी वाली बीमारियों में सबसे पुरानी जिन बीमारियों के बारे में हम जानते हैं उसमें से डेंगू है। फिर भी आज हमारे पास डेंगू के लिए एक अच्छी वैक्सीन उपलब्ध नहीं है। पर हम फिर भी डेंगू से कैसे जीत पाते हैं? क्योंकि इसके वेक्टर को हम नष्ट कर सकते हैं। तो डेंगू मलेरिया के वेक्टर को आप आसानी से नष्ट कर सकते हैं, मक्खियों को आप आसानी से नष्ट कर सकते हैं, और इनसे आप डायरिया से, दस्त से बच सकते हैं। जी डॉक्टर साहब, डेंगू के बारे में हम जानना चाहेंगे, ये कितना खतरनाक हो सकता है और लक्षण क्या है इसके? डेंगू एक बहुत खतरनाक बीमारी होती है। डेंगू मुख्यतः 3 प्रकार का होता है, डेंगू 1, डेंगू 2, डेंगू 3। तो हो सकता है कि डेंगू 1 जब आपको पहली बार डेंगू हो तो आपको उतना नुकसान नहीं हो, पर एक बार डेंगू होने के बाद जब दोबारा डेंगू होता है तो वो बहुत खतरनाक हो जाता है। तो आपने देखा कि हमारे आसपास रायपुर शहर के आसपास भिलाई, दुर्ग में जब डेंगू फैला था बहुत ज़्यादा, जो जानलेवा था, तो उसका कारण यही था कि वह एक डेंगू बाद दूसरा डेंगू फैला था, और ऐसे में यह खतरनाक हो जाता है। इसमें आम लोगों को लगता है कि तेज़ी से प्लेटलेट कम होता है जिसके कारण नुकसान होता है, पर ऐसा नहीं है। मैं दूरदर्शन के माध्यम से लोगों को जानकारी देना चाहूँगा कि डेंगू में प्लेटलेट कम होता है, बहुत ज़्यादा कम हो सकता है, पर प्लेटलेट कम होना इसका मुख्य दिक्कत नहीं होती है। किसी भी वायरल बीमारी में प्लेटलेट कम होता है। आपने देखा होगा कोविड में प्लेटलेट कम हुआ था, स्वाइन फ्लू में प्लेटलेट कम होता है, डेंगू में एक लेवल से ज़्यादा प्लेटलेट कम हो जाता है। पर 50,000 तक भी प्लेटलेट जा रहा है तो आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। जब तक डॉक्टर सलाह न दे तब तक आपको प्लेटलेट नहीं चढ़वाना चाहिए। डेंगू में मुख्यतः क्या होता है कि अचानक से आपका बीपी कम हो जाता है। आपकी जो कैपिलरीज होती है, छोटी छोटी जो ब्लड वेसल्स होती हैं, खून की नलियाँ होती हैं, उसमें से ब्लड और पानी जो है रिसने लग जाता है और तेज़ी से आपका ब्लड प्रेशर कम हो जाता है, जिसके कारण आपका मृत्यु हो सकती है। डेंगू के मुख्य लक्षण होता है बहुत ज़्यादा बॉडी दर्द होना, शरीर में बहुत ज़्यादा दर्द होना, इसको हम ब्रेक बोन फीवर बोलते हैं। कई लोग जिनको सीवियर डेंगू होता है, इतना तेज़ दर्द होता है कि लगता है हड्डी टूट गई। दूसरा दिक्कत होता है कि आंखों के पीछे बहुत तेज़ दर्द होता है। आपकी आंखों के पीछे बहुत तेज़ दर्द है, आपको तेज़ बुखार आ रहा है और आपके शरीर में बहुत तेज़ दर्द है, तो संभावना है कि आपको डेंगू हो सकता है। और कमोबेश यही चीज़ें जो होती हैं चिकनगुनिया में भी होती हैं। तो लक्षणों के आधार पर चिकनगुनिया और डेंगू में अंतर करना थोड़ा मुश्किल होता है, पर इलाज भी कमोबेश सेम होता है। और डेंगू में कई बार आपको पेट में अल्सर हो सकता है। डेंगू में आपके गॉल ब्लैडर में एडिमा हो जाता है, तो खाना खाने में आपको बहुत दिक्कत जा सकती है, आपको पेट में दर्द होगा, आपको उल्टी जैसा महसूस होगा। कई बार जॉन्डिस या पीलिया जैसे जो लक्षण है वो भी आपको डेंगू में महसूस होंगे। डेंगू लीवर को भी इन्फेक्ट कर सकता है। तो इसमें डेंगू अपने आप में एक जानलेवा बीमारी है, और किसी व्यक्ति को अगर डेंगू होता है और अगर उसका प्लेटलेट एक लेवल से नीचे जा रहा है, या उसको जो मैंने लक्षण बोले, तेज बुखार, हाथ पांव में दर्द, आंखों में तेज दर्द, या बीपी कम हो रहा है, तो तुरंत सलाह दी जाती है भर्ती होने की। डेंगू का आज भी हमारे पास कोई प्रॉपर ट्रीटमेंट नहीं है, एंटी डेंगू कोई ट्रीटमेंट नहीं है। इसका सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट होता है, और अगर आप सही समय पे सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट लेते हैं तो डेंगू से मृत्यु होने की संभावना बहुत कम हो जाती है। बस यहाँ पे एक पॉइंट यही होता है कि सही समय पे डेंगू की डायग्नोसिस और सही समय पे डेंगू का इलाज चालू होने पे मृत्यु दर बहुत कम हो जाती है। लेट आने पे कई लोग क्या करते हैं, हम घर पे इलाज कर रहे हैं, ये मिथ है। आप लोगों को लगता है कि हम
प्लेटलेट कम हो रहा है तो हम बकरी का दूध पिएंगे, पपीते का पत्ता खाएंगे, आजकल कीवी खाने की बात आने लग गई है, एवागाड्रो खाने की बात आने लग गई है। इन सब में से किसी से प्लेटलेट नहीं बढ़ता। डेंगू अपनी बीमारी, जैसे पीलिया के बारे में मैंने बताया कि पीलिया बढ़ता है और एक समय के बाद कम हो जाता है, वैसे डेंगू है, डेंगू अपने पीक तक पहुँचता है फिर अपने कम होने लग जाता है। तो जैसे डेंगू पीक तक पहुँचेगा प्लेटलेट कम होगा और अचानक से फिर आपका प्लेटलेट बढ़ने लग जाएगा। चाहे आप बकरी का दूध पीजिए चाहे मत पीजिए, वो अपने आप प्लेटलेट बढ़ेगा। प्लेटलेट पे ध्यान मत दीजिए, डेंगू में ध्यान देना है आपके शरीर पे, आपके बीपी पे, आपके यूरिन पे, यूरिन सही हो रहा है कि नहीं हो रहा, आपका ब्लड तो कम नहीं हो रहा है, हीमोग्लोबिन तो कम नहीं हो रहा। तो आप डेंगू पे अपने आप से कभी भी इलाज मत कीजिए। डेंगू और मलेरिया, इसका इलाज कभी भी घर पे मत कीजिए। जी, ये बहुत अच्छी बात आपने कही कि कोई भी बीमारी हो डॉक्टर साहब, घर पर उपचार करना तो गलत ही है, जानलेवा ही है। और डॉक्टर साहब, चिकनगुनिया के बारे में हम जानना चाहेंगे कि चिकनगुनिया के क्या लक्षण हैं? वर्तमान में छत्तीसगढ़ में चिकनगुनिया के केस बहुत बढ़ते जा रहे हैं। चिकनगुनिया के लक्षण लगभग वही हैं जो डेंगू से होते हैं। इसमें भी हाथ पाँव में दर्द होगा, इसमें भी आंखों के पीछे दर्द हो सकता है, पर इसमें यूजुअली प्लेटलेट इतना कम नहीं होता जितना डेंगू में है। चिकनगुनिया में अचानक से बीपी फॉल होने की संभावना कम रहती है डेंगू की तुलना में। तो आप यह मान सकते हैं कि चिकनगुनिया डेंगू की तुलना में कम घातक बीमारी है। पर अगर आपको चिकनगुनिया है तब भी सलाह दी जाती है कि आप एडमिट हो जाइए, क्योंकि इसमें भी सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट ही चलता है और कुछ दवाइयाँ जो हम डेंगू में यूजुअली अवॉइड करते हैं हम उसको चिकनगुनिया में सेफली दे सकते हैं। तो कई बार ऐसे मरीज जिनको हम डेंगू सस्पेक्ट कर रहे हैं, जब डेंगू निगेटिव आता है तो हम चिकनगुनिया उसका जांच करवाते हैं और चिकनगुनिया पॉजिटिव आ जाता है। कई बार बहुत ज़्यादा इसमें दर्द होता है हाथ पाँव में और कुछ दवाइयों से इसमें आराम आ जाता है। तो अगर आपको चिकनगुनिया डॉक्टर सस्पेक्ट कर रहे हैं और डॉक्टर एडमिट होने की सलाह दे रहे हैं तो आपको हमेशा एडमिट होना चाहिए। जी डॉक्टर साहब, ये तो सारे वेक्टर जनित रोग हैं और इनसे आपने एक सावधानी की बात कही है कि मच्छर को अपने पास ना आने दें और मच्छर को नष्ट करें। ये बहुत अच्छी बात आपने कही है। डॉक्टर साहब, बरसात के दिनों में हम देखते हैं फंगस इन्फेक्शन भी बहुत ज़्यादा होते हैं, तो इसके बारे में हम जानना चाहेंगे। बहुत ही अच्छा प्रश्न है निशा जी। ना केवल बरसात, अभी आप देखेंगे कि भारत देश में फंगल इन्फेक्शन बहुत बढ़ते जा रहे हैं। फंगल इन्फेक्शन वैसे तो बहुत प्रकार के होते हैं, जिसमें से जानलेवा फंगल इन्फेक्शन जो होते हैं वो निमोनिया जो हो जाता है तो वो कई अलग कारणों से होता है। जानलेवा फंगल इन्फेक्शन कॉमन नहीं है। संयोग से, सौभाग्य से हमारे शरीर को भगवान ने ऐसा बनाया है कि हमारे शरीर में बहुत जो फंगस जाते हैं वो तेज़ी से इन्फेक्शन नहीं फैला पाते। अगर आप इम्यूनो कम्प्रोमाइज्ड हैं, आपको HIV है या आपको किसी कारणवश आपकी इम्यूनिटी बहुत कम हो गई है, जैसे आपने कोविड में देखा था, तो ही फंगस इन्फेक्शन तेज़ी से होते हैं। अदरवाइज फंगस इन्फेक्शन जानलेवा जो इन्वेसिव शरीर के अंदर वाले तेज़ी से नहीं होते। पर स्किन में जो फंगल इन्फेक्शन होते हैं वो बहुत कॉमन होते हैं, जिसमें हम कई बार उसको दाद रोग बोलते हैं। और यह दाद रोग कई बार तो छोटे छोटे चकत्तक रूप में आपको शरीर में मिलेगा, पर आप देखेंगे कि आपकी जांघों के अंदर, जननांगों के पास या आपके काख में, एक्जिला में, यह बहुत कॉमन हो जाता है। तो इसका प्रमुख कारण आज की डेट में क्या होता है कि कई लोग जो हम लगातार टाइट कपड़े पहन रहे हैं और उस कपड़े को लगातार पहन रहे हैं, जीन्स, जो टाइट जीन्स का प्रचलन आया है उसने युवाओं में यह फंगल इन्फेक्शन को बढ़ा दिया है। तो इससे बचने का सबसे अच्छा तरीका रहता है कि आप ढीले कपड़े पहनिए, कपड़ों को रिपीट मत कीजिए, एक ही कपड़े को 2 दिन भी मत पहनिए। और अगर आपको ज़्यादा पसीना आ रहा है तो उस पसीने वाली जगह पे आप पसीना सुखाने के लिए पाउडर लगाइए, दिन में जरूरत पड़े आप 2 बार नहाइए, और जहाँ भी ज़्यादा पसीना आ रहा है उस जगह को आप साफ रखिए। एंटी फंगल साबुन जरूरत पड़े तो आप नहाइए। जो हमको रूसी होती है वो भी एक तरह से फंगल इन्फेक्शन ही होता है। तो अगर आपको फंगल इन्फेक्शन हो रहा है, बार बार हो रहा है, तो कभी भी दवाई दुकान से फंगल मारने की क्रीम खरीद के मत लगाइए, क्योंकि आप उस क्रीम को लगाएंगे, कई बार उस क्रीम में स्टेरॉइड भी होता है। आपको 2 से 3 दिन में आराम आ जाएगा, पर वो इन्फेक्शन वहीं रहेगा और आपको इन्फेक्शन बार बार होता रहेगा और धीरे धीरे त्वचा के अंदर जाता जाएगा। हमेशा डॉक्टर को दिखाइए। डॉक्टर कई बार आपको लंबी दवाई खाने की सलाह देंगे, 1 महीने से 2 महीने तक, क्योंकि स्किन का जो फंगल इन्फेक्शन रहता है वो बहुत लंबी दवाई से ठीक होता है। क्रीम लगाने से वो दब जाता है, ठीक नहीं होता। तो कभी भी अपने मन से दवाई दुकान से फंगल की क्रीम खरीद के मत लगाइए। उसको हमेशा डॉक्टर को दिखाइए, एक स्किन के डॉक्टर को या मेडिसिन के डॉक्टर को या जो भी उसके संबंधित डॉक्टर उनको आप दिखाइए, और डॉक्टर की सलाह से ही क्रीम प्लस मेडिसिन साथ में लीजिए। जी डॉक्टर साहब, हमारे दर्शकों को क्या संदेश देना चाहेंगे ताकि वो जल जनित और ये जो मौसमी बीमारियां हैं उनसे बच सकें? जी, तो संदेश बहुत क्लियर है। आपका शरीर आपका स्वास्थ्य है। अगर आपका परिवेश स्वस्थ रहेगा, आपका घर और आपका मोहल्ला स्वच्छ रहेगा, वहाँ आसपास मच्छर नहीं होंगे, आसपास मक्खियाँ नहीं होंगी, तो आप बहुत सी बीमारियों से स्वयं बच जाएंगे। उसके बाद आपकी जो स्वयं की लाइफ स्टाइल है, यदि आपका खान पान अच्छा रहेगा, आपकी नींद अच्छी रहेगी, आप बेसिक एक्सरसाइज करेंगे रेगुलर, जैसे आप सिर्फ सूर्य नमस्कार भी रोज करते हैं तो वह भी अपने आप में बहुत अच्छी एक्सरसाइज है। तो अगर आप रेगुलर एक्सरसाइज करेंगे, नींद अच्छी रखेंगे, खान पान अच्छे रखेंगे, तो आपका शरीर स्वस्थ रहेगा, आपको इम्यूनिटी अच्छी रहेगी, आप अगेन बहुत सी बीमारी से बच जाएंगे। और मच्छरदानी लगा के हमेशा सोना चाहिए, चाहे आप गाँव में रह रहे हैं चाहे आप शहर में रह रहे हैं। यह 3-4 चीज़ करके आप बहुत ज़्यादा बीमारियों से बच सकते हैं। एक चीज़ और, समय से जो भी वैक्सीन होता है, छोटे बच्चों को हर वैक्सीन लगवाना चाहिए। बड़ों को के लिए भी इन्फ्लुएंजा वैक्सीन आती हैं, न्यूमोकोकल वैक्सीन आती हैं,
यदि आप कैंडिडेट हैं उस वैक्सीन के, अपने डॉक्टर से सलाह लीजिए, तो आपको वो वैक्सीन लगाना चाहिए। टीकाकरण पर ध्यान दें। टीकाकरण पर ध्यान देना चाहिए। जी। सब्जेक्ट मौसमी बीमारियों का है। मैं एक लाइन बस और जोड़ना चाहूँगा कि युवतियों को, खासकर 9 से 18 साल की युवतियों को HPV वैक्सीन भी जरूर लगवाना चाहिए। जी, बिल्कुल बिल्कुल डॉक्टर साहब, आपने बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी दी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। थैंक यू। तो दर्शकों, हम उम्मीद करते हैं आज हमने जो आपको जानकारी दी है उसका लाभ आप अवश्य उठाएंगे। अगले कार्यक्रम में फिर मिलेंगे। नमस्कार। गली खोर दूरदर्शन छत्तीसगढ़ छागे चाहूं और लोक संगीत देखत रहो दूरदर्शन छत्तीसगढ़ में। लोक संगीत देखत रहो दूरदर्शन छत्तीसगढ़ में। नमस्ते, मैं हूं मनमीत ऑफ बीट ब्रदर्स और आप सभी के लिए एक कमाल की खुशखबरी। दूरदर्शन लेकर आ रहा है भारत का आज तक का सबसे बड़ा शास्त्रीय संगीत गायन प्रतियोगिता रियलिटी शो। वेव्स इंडिया के क्रिएट इन इंडिया चैलेंज 2025 के तहत दिल्ली घराना द्वारा प्रस्तुत वाह उस्ताद। यह प्रतियोगिता खास करके उन कलाकारों के लिए है जिन्होंने शास्त्रीय संगीत यानी कि हिंदुस्तानी, कर्नाटक एवं सूफी गायन में प्रशिक्षण लिया है। रजिस्ट्रेशन शुरू हो रहे हैं 27 जनवरी से। तो आपकी आज तक के जो भी सपने हैं उन्हें साकार करने का, अपनी संगीत की प्रतिभा को दुनिया के सामने लाने का इससे सुनहरा मौका दोबारा कभी नहीं मिलेगा। तो वेट क्या कर रहे हैं? अभी करिए रजिस्ट्रेशन की शुरुआत, क्योंकि दूरदर्शन पे आ रहा है वाह उस्ताद। स्टे ट्यून्ड।